एक तहकीक के मुताबिक जमाई करीबी दोस्त और रिश्तेदार में ज्यादा तेजी से फैलती है, और अगर आप किसी ऐसी जगह जहां आपका करीबी अजीज भी मौजूद हो जमाई लेंगे तो दूसरों की निस्बत करीबी अजीज के जमाई लेने के चांसेस ज्यादा होंगे। मेडिकल साइंसेज ने जमाई पर बहुत ज्यादा तहकीकात की, जिसमें इंसानों और जानवरों की जमाई लेने के एक से ज्यादा वजूहात बताई गई। एक तहकीक के नताइज के मुताबिक जब कोई जानवर थकावट या बोरियत के बायस जमाई लेता है तो ये ग्रुप के दूसरे जानवरों के लिए एक पैगाम है कि बाखबर रहें और हालात पर नजर रखें।